हेलो दोस्तों, पाइनी टेक चैनल में आपका स्वागत है। आज आपको हम इंग्लिश टाइपिंग जो 8वें दिन बताए थे, इस वाले की से, ये जो की है आपका फंक्शन की के नीचे जो की है, अल्फाबेट और न्यूमेरिक दोनों है, इस की को बताए थे। आज हम आपको बताएंगे कि जिस भी की पर 2 वर्ड है, अगर आपको कैपिटल लेटर टाइप करना है तो कैसे आप टाइप करिएगा। तो आप फिंगर रखेंगे सेमीकोलन LKJ और इधर से ASDF इसको रख के, और उसके बाद फिर हम ऐसे 1 स्पेस 2 स्पेस 3 स्पेस 4 स्पेस ऐसे करके बताए थे आपको। और इधर से 0 जो आपका लिटिल फिंगर पे रहेगा स्पेस, फिर 9 स्पेस, फिर 8 स्पेस, फिर 7 स्पेस, ये बताए थे। और ये जो फिंगर इसी को डबल बार करना है, ऐसे 5 को जैसे स्पेस, और फिर 6 को करना स्पेस, 6 को करना स्पेस, इस तरह। अब आपको क्या करना है कि जैसे जो आप इसके ऊपर जो है एक्सक्लेमेशन मार्क, @ हैश, तो इसको कैसे लाएंगे। तो देखिए इधर वाला हम जब शिफ्ट की दबाएंगे इधर से, तो एक्सक्लेमेशन मार्क स्पेस, फिर @ स्पेस, फिर हैश स्पेस, फिर डॉलर स्पेस, फिर परसेंटेज स्पेस, ऐसे करके करेंगे। और उसके बाद इधर से बताए थे आपको कि जो 0 आपका है उस पर ओपन ब्रैकेट है तो स्पेस, फिर क्लोज ब्रैकेट है उस पर आपका ये फिंगर आएगा स्पेस, फिर कैरेट जो है उस पर आपका 3rd वाला फिंगर आएगा स्पेस, फिर एंड जो है आपका 4th फिंगर पर आएगा स्पेस। इस तरह जो कैरेट है इसको लाएंगे इस पर, ये एस्ट्रिक है, तो इसको हम इस तरह ला रहे थे। अब अगर आपको लाना है जिस की पर भी 2 वर्ड है, देखिए ये है कैप्स लॉक की, इस कैप्स लॉक को आप ऑन करिएगा तो इंडिकेटर जलेगा और उसके बाद आपका सारा लेटर जो है कैपिटल टाइप होगा, जो भी लिखेंगे आप वो सारा कैपिटल टाइप होगा। लेकिन अगर हम कैप्स लॉक को ऑफ कर देंगे और इंडिकेटर लाइट आपका बुझ जा रहा है, तब सारा लेटर जो आपका है स्मॉल टाइप होगा। तो अगर आपको एक लेटर लिखना है, जैसे श्याम लिखना है या पायनियर लिखना है, तो शिफ्ट की दबाकर, और पी आपका इस पर आ रहा है, POI हो गया, PIONEE, फिर R, पायनियर इधर से हो गया। लिली लिखना है तो हम क्या करेंगे, शिफ्ट की इधर दबाएंगे, L, फिर I, फिर L, फिर Y, लिली हो गया। तो क्या किए थे, शिफ्ट की दबाकर L को हम देखिए ऐसे दबाएंगे, इस वाले फिंगर पर, आपके इस फिंगर पर आ रहा है, ये वाला जो फिंगर है इस पर आ रहा है, तो हम शिफ्ट की दबाकर इधर का L। ऐसे कविता लिखना है तो शिफ्ट की दबाकर हम यहाँ से उंगली रखे हैं, देखिए शिफ्ट की दबाकर K, उसके बाद A, फिर उसके बाद VITA, कविता हो गया। तो क्या किया, शिफ्ट की दबाकर KAVITA, कविता हो गया। ऐसे आपको जीवन लिखना है तो शिफ्ट की दबाकर JEE, फिर VAN, जीवन। तो इस तरह हम लिखेंगे। अब देखिए अगर आपको एक लेटर कैपिटल करना है कोई भी, जैसे फ्रॉग लिखना है, तो आप क्या करेंगे, F कैपिटल चाहते हैं तो इधर वाला शिफ्ट दबाकर F हो गया, ROG, फ्रॉग हो गया। ऐसे फिश लिखना है तो शिफ्ट की दबाकर F, फिर उसके बाद ऐसे उंगली रखेंगे ISH, फिश हो गया। ऐसे कविता लिखना है तो शिफ्ट के इधर दबाएंगे KAVITA, कविता हो गया। ऐसे जॉन लिखना है तो शिफ्ट की दबाकर JO, फिर HN, जॉन हो गया। ऐसे मैरी लिखना है तो शिफ्ट की दबाकर MARRY, मैरी हो गया। तो ये हमारा जो हिंदी इंग्लिश टाइपिंग था उसका 9th डे हम आपको बता रहे हैं कि क्या सीखेंगे आप 9th डे। तो ये हमारा था शिफ्ट के साथ किसी भी शब्द का पहला लेटर हम कैपिटल कैसे करेंगे। या देखिए आप कैप्स लॉक ऑन कर दीजिए तो पूरा अक्षर आपका कैपिटल टाइप होगा, सारा शब्द जो है वो कैपिटल टाइप होगा। शिफ्ट की दबाकर हम करेंगे तो पूरा लेटर ही कैपिटल टाइप होगा। लेकिन आप एक अक्षर आपको कैपिटल दबाना है तो बार हम शिफ्ट की नहीं दबाएंगे, तब कैप्स लॉक नहीं दबाएंगे। अगर आपको एक लेटर केवल कैपिटल करना है तो आप कैप्स लॉक ऑन मत करिए, आप अपने लिटिल फिंगर से जब इधर का हमें कैपिटल चाहिए तो हम इधर वाला शिफ्ट दबा देंगे और अब A स्मॉल लेटर में आएगा। फर्स्ट लेटर आपका बस कैपिटल होगा और बाकी सब स्मॉल हो जाएगा। लेकिन अगर आपको
पूरा कैपिटल चाहिए तो कैप्स लॉक ऑन कर लेंगे। ऐसे ही देखिए यहाँ पर आपका है, ये है स्लैश, ये स्लैश आ रहा है। तो अगर हमें इस पर है कॉमा, ऊपर का कोटेशन सिंगल आएगा, और शिफ्ट के साथ हम लाएंगे तो डबल आएगा। शिफ्ट के साथ देखिए डबल आ रहा है, शिफ्ट के साथ हम डबल ला सकते हैं। ये शिफ्ट के साथ हमारा डबल आ रहा है। वही चीज अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाना तो शिफ्ट के दबाकर क्वेश्चन मार्क दबा दीजिए, शिफ्ट को दबाकर आप क्वेश्चन मार्क दबा दीजिए, शिफ्ट को दबाकर क्वेश्चन मार्क। ऐसे ही आपको लाना है ग्रेटर देन, तो शिफ्ट को दबाकर लेस देन, शिफ्ट को दबाकर ग्रेटर देन, शिफ्ट को दबाकर आप करेंगे तो एक ग्रेटर देन, शिफ्ट को दबाकर लेस देन, इस तरह हम कर लेंगे। तो ये जो हमारा फिंगर है, ये जो फिंगर है वो शिफ्ट पे रहेगा इधर का। जब इधर हम टाइपिंग करना है तो इधर वाले लिटिल फिंगर को शिफ्ट दबाएंगे। तो ये हमारा था। और बैक स्पेस आपको अगर करना है तो ये नहीं कि हम उंगली उठा के जाए, हम उंगली फिंगर ऐसे रखे रहेंगे और बैक स्पेस ऐसे कर लेंगे, इस तरह लिटिल फिंगर से हम बैक स्पेस कर लेंगे। तो ये हमारा था आज का। कुछ शब्द हम लिख देंगे आपको, जिस शब्द के द्वारा आप पहले अक्षर को कैपिटल करके बाकी सब स्मॉल करिए। तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।